हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, अगर आपके पास आईफोन है या फिर आईपैड है, जब भी आप अपने आईफोन में या फिर आप अपने आईपैड में कीबोर्ड से कुछ टाइप करते हो तो उस वक्त आपको कुछ टच वाइब्रेशन फील होता है या फिर वहाँ पर एक टच साउंड क्रिएट होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा मस्त लगता है सुनने में। लेकिन गाइस, कुछ लोगों को ये सुनने में काफ़ी ज़्यादा अनोइंग लगता है, पसंद नहीं आता, उन लोगों को बहुत बेकार लगता है। तो वो लोग चाहते हैं भाई इसे हम डिसेबल कैसे करें। बट जो लोगों को पसंद आता है ये और उन लोगों का इनेबल नहीं रहता, उन लोगों को इनेबल करना पड़ता है। तो भाई इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक आपको पूरा फुल देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं दोनों ही चीज़ आपको बताने लूँ कि कैसे आप अपना कीबोर्ड का यानी कि आप अपने आईफोन की कीबोर्ड के टच साउंड को या फिर टच वाइब्रेशन को कैसे इनेबल कर सकते हैं और इसका लुत्फ उठा सकते हैं, मज़ा उड़ा सकते हैं। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला वीडियो को तो एंड तक आपको देखते ना भाई, स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कैसे आप इनेबल कर सकते हो, कैसे डिसेबल भी कर सकते हो, दोनों ही चीज़ बताने वाला हूँ। तो वीडियो का एक भी पार्ट स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको हमेशा की तरह दो काम करना है। पहले तो गाइस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि लाइक करने से हम लोगों को मोटिवेशन मिलती है और साथ ही पता चलता है हमारी वीडियोस कितने लोगों को पसंद आ रही है। एंड सेकंड काम ये गाइस कि अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं हो तो रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना, ताकि जो हमारे नए नए लेटेस्ट वीडियोस आएंगे उनके नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, चलते हैं अपने आईफोन की स्क्रीन पर।